ये दादी और बकरी दोनों मिलकर इस ट्रेन की पटरी पर एक नींबू के पेड़ को लगाते हैं। फिर नींबू के पेड़ पर पानी को डालते हैं। अब नींबू का पेड़ बड़ा हो जाता है और दादी पेड़ से नींबू को तोड़कर बाजार में बेचने ले जाती है। यहाँ बकरी नींबू के पेड़ की रखवाली करती है। तभी अचानक से उसी पटरी पर एक ट्रेन आ जाती है और बकरी ट्रेन को रोकने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन ट्रेन तेजी से नींबू के पेड़ से टकरा जाती है और नींबू का पेड़ टूटकर नष्ट हो जाता है। लेकिन कुछ समय बाद उसी टूटे हुए नींबू के पेड़ से एक छोटा सा नींबू का पौधा उगने लगता है। लेकिन दादी और बकरी फिर भी रो रहे होते हैं क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।